किशन, आप कब तक इस टपरे में बैठे आसमान को ताकते रहोगे? खेत सूख गया, गाय भूखी मर रही है और मैं दिन ब दिन कमजोर होती जा रही हूँ। कुछ करो ना। गांव में लोग कह रहे हैं शहर में मजदूरी मिल रही है। अरे राधा, आप क्या समझती हो? मैं मजे से बैठा हूँ। ये खेत मेरे बाप दादा की निशानी है। शहर जाऊंगा तो मजदूरी करूंगा, लोग थूकेंगे मुझ पर। और वैसे भी मजदूरी से क्या होगा, 2 रोटी मिलेगी। पर यह जो आसमान है ना, यह मेरे साथ गेम खेल रहा है। बारिश आएगी, सब ठीक हो जाएगा। हाँ, बारिश आएगी और सोने की बरसात करेगी, है ना? आपकी ये उम्मीद हमें भिखारी बना देगी। कल से मेरे पेट में दाना नहीं गया। सपने छोड़ो, हकीकत देखो। हकीकत यह है कि यह खेत मेरी जिंदगी है राधा। इसे छोड़ दूं तो अपने आप को कैसे मुंह दिखाऊंगा? गांव वाले हंसेंगे, कहेंगे किशन डरपोक निकला, सूखे से हार गया। तो क्या करे? यहाँ बैठकर भूखे मरे? गाय को देखो, उसकी हड्डियां गिनी जा रही हैं। मैं खुद कितने दिन और चलूंगी? आपकी ये जिद हमें दोनों को ले डूबेगी। किशन, तुम समझती क्यों नहीं? शहर में मजदूरी भी कोई जिंदगी है। वहां भीख मांगने जैसा है। दिन भर पसीना बहाओ, फिर भी पेट आधा भरे। यहाँ कम से कम अपनी जमीन तो है। बस थोड़ा इंतजार करो, बादल दिख रहे हैं। बादल? हर साल बादल आते हैं, हर साल खाली हाथ लौट जाते हैं। आपकी बातें सुनकर लगता है जैसे आसमान आपका दोस्त है, पर वो हमारा दुश्मन बन गया है। मैं और कितना इंतजार करूं? किशन, मेरे बात का जवाब दो। बस थोड़ा और राधा। यह सूखा हमेशा नहीं रहेगा। मेरा दिल कहता है बारिश आएगी, और अगर नहीं आई तो फिर सोचेंगे। पर अब भी हार मान लूं, यह मुझसे नहीं होगा। आपका दिल कहता है, पर मेरा पेट चीख रहा है। खैर, आपकी मर्जी। पर ये टपरा और ये खेत हमें कब तक संभालेंगे? सोच लो किशन। अरे किशन, तालाब के पास क्या कर रहा है तू? सुना है खेत सूख गया, अब तो बिक्री का टाइम आ गया। मुझे दे दे, अच्छे दाम दूंगा। गांव में कोई इतना नहीं देगा। साहूकार, अपनी चालाकी कहीं और दिखा। ये खेत मेरा है, मेरे बाप दादा की मेहनत है इसमें। इसे बेचूंगा नहीं। देखना, आसमान में बादल आ रहे हैं, बारिश होगी, सब ठीक हो जाएगा। बादल? अरे किशन, ये बादल तो हर साल आते हैं और खाली हाथ चले जाते हैं। पिछले साल भी तूने यही सपना देखा था ना? तेरी ये उम्मीद तुझे डुबो देगी और फिर मेरे पास ही आना पड़ेगा। सपना नहीं, सच है यह। तुम जैसे लोग बस मौके की ताक में रहते हो, पर मैं अपनी जमीन तुम्हारी भूख का शिकार नहीं बनने दूंगा। बारिश आएगी और मेरे खेत फिर हरे होंगे। अरे वाह, बड़ी बड़ी बातें कर रहा है, पर तेरा खेत तो अभी भी रेगिस्तान बना हुआ है। सोच ले किशन, मेरे पास पैसा तैयार है। बारिश का इंतजार करते करते कहीं तू भूखा ना मर जाए। भूखा मरूं या जीऊं वो मेरी मर्जी। तू यहाँ से निकल साहूकार। यह खेत मेरा है और रहेगा। बादल झूठ नहीं बोलते। ठीक है, जैसी तेरी मर्जी। पर जब बारिश धोखा देगी तो मेरे दरवाजे खुले हैं। देखो राधा, मैंने आपसे कहा था ना, ये बारिश मेरी बात सुन रही है। रात से बरस रही है और अभी भी रुकने का नाम नहीं ले रही। यह आसमान हमसे हार गया। अब हमारी जिंदगी दूसरों की तरह नहीं, उससे कहीं बेहतर होने वाली है। हाँ किशन, आप सच कहते थे। ये बारिश देखकर दिल को ठंडक मिल रही है। कल तक मैं सोच रही थी कि अब बस भूख और सूखा ही हमारा नसीब है, पर आज आप देखिए, ये बूंदें जैसे हमारे लिए आसमान के आंसू हैं, खुशी के आंसू। अब आप कहते हैं ना, हमारी जिंदगी में वो दिन आएंगे जब हमें किसी के आगे झुकना नहीं पड़ेगा। हाँ राधा, अब आप देखेंगी, सब बदल जाएगा। यह पानी हमारे खेतों को हरा कर देगा। मैं कल ही बीज डालूंगा, फसल होगी, गाय को चारा मिलेगा। गांव वाले देखेंगे कि आपका किशन हारा नहीं। अब हमारी जिंदगी सिर्फ गुजरने वाली नहीं होगी। हम जिएंगे, हंसेंगे
और अपने बच्चों के लिए कुछ बनाएंगे। आप सोचिए, एक दिन हमारा पक्का घर होगा और कोई हमें कमजोर नहीं कहेगा। किशन, आपकी ये जिद सच में रंग लाएगी। मैं तो हर दिन आपसे कहती थी कि शहर चले, कुछ करें, पर आप रुक गए, आसमान को देखते रहे। अब आप देखिए, ये बारिश हमारे लिए कितना बड़ा तोहफा लेकर आई है। अब हम दूसरों की तरह नहीं रहेंगे। हम अपनी मेहनत से वो सब पाएंगे जो आपने सपनों में देखा। गांव में लोग कहेंगे कि किशन और राधा ने मुश्किलों को पीछे छोड़ दिया। किशन, आप कहाँ चले गए थे इतनी देर? मैं यहाँ बैठी बैठी परेशान हो रही थी। बाहर ये बारिश कुछ ज्यादा ही तेज हो गई है। खेतों का क्या हाल है? आप सुबह तो कह रहे थे कि अब सब ठीक हो जाएगा, फसल को राहत मिलेगी। कुछ अच्छा हुआ कि नहीं? राधा, फसल को छोड़ो, अब तो खेत ही नहीं बचा। ये बारिश कोई राहत नहीं लाई, बल्कि हमारे लिए आफत बनकर बरसी है। मैं अभी खेत से आ रहा हूँ, सब कुछ तबाह हो गया। पानी का रेला बह रहा था, मिट्टी कीचड़ बनकर बह गई। जो कुछ भी बचा था वो भी डूब गया। ये आसमान मेरे साथ ऐसा गेम खेल गया, अब कुछ नहीं बचा हमारे पास। क्या कह रहे हैं आप किशन? सुबह तो आप खुशी से चिल्ला रहे थे कि बारिश ने हमारी सुन ली, अब हमारी जिंदगी बदल जाएगी। मैंने भी आपके साथ सपने देखे थे कि अब खेत हरे होंगे, हमें भूख नहीं सहनी पड़ेगी। ये सब कैसे हो गया? कुछ तो बचा होगा ना खेत में, कुछ तो उम्मीद होगी। राधा, मैंने अपनी आंखों से देखा, खेत में पानी ही पानी था, जैसे कोई समंदर उमड़ आया हो। जो मिट्टी थी वो तालाब में बह गई, जो पौधे सूखे में भी जिंदा थे वो अब पानी में गल रहे हैं। मैं खड़ा खड़ा देखता रहा, पर कुछ कर नहीं सका। ये बारिश हमारी उम्मीद नहीं, हमारा दुश्मन बन गई। तो अब क्या करेंगे किशन? आपकी वो सारी बातें, वो सपने, सब पानी में बह गए। मैं तो सुबह से सोच रही थी कि अब गाय को चारा मिलेगा, हमें 2 वक्त की रोटी मिलेगी, ये टपरा भी शायद ढहने से बच जाएगा। पर अब ये सुनकर लग रहा है कि हम फिर वहीं आ गए, भूख और मजबूरी के पास। ये बारिश हमारी खुशी क्यों छीन ले गई? क्या हमारा नसीब ही ऐसा है कि हर बार बस हार देखें? मुझे क्या पता था राधा कि ये बारिश इतनी बेरहम निकलेगी। मैं तो सुबह बाहर खड़ा था, हाथ फैलाकर बूंदों को छू रहा था, सोच रहा था कि अब हमारा वक्त आ गया। पर जब खेत की ओर गया तो बस तबाही दिखी। पानी इतना तेज बह रहा था कि मैं कुछ बचा भी नहीं सका। मेरे हाथ खाली रह गए, ना फसल, ना खेत, ना कोई रास्ता। मैंने इस आसमान पर बहुत भरोसा कर लिया और उसने मुझे ठोकर मार दी। शायद मेरी जिद ने ही हमें इस हाल में लाकर पटक दिया। आपने भरोसा किया किशन, और मैंने भी आपके साथ वो भरोसा बांटा। मैं हर दिन आपसे झगड़ती थी, कहती थी कि शहर चले, मजदूरी करें, पर आप कहते थे कि बारिश आएगी, सब ठीक हो जाएगा। मैंने भी सोचा कि शायद आप सही हैं, पर अब ये हाल देखकर दिल टूट रहा है। हमारे पास न खाने को कुछ है, न गाय को देने को, न ये टपरा हमें बचा पाएगा। आप ही बताइए, अब हम कहाँ जाएंगे, कैसे जिएंगे? ये बारिश ने तो हमसे सब कुछ छीन लिया। राधा, मैं भी यही सोचकर परेशान हूँ। मेरी जिद ने हमें यहाँ तक पहुँचाया और अब मेरे पास आपके सवालों का जवाब नहीं है। मैं सोच रहा हूँ कि काश मैंने आपकी बात मान ली होती, शहर चले गए होते, कम से कम 2 रोटी तो मिलती। पर अब तो वह रास्ता भी दूर लगता है। मेरे दिमाग में बस एक सवाल घूम रहा है, हमने क्या गलती की थी जो यह सब हमारे साथ हुआ? मैं तो बस अपनी ज़मीन बचाना चाहता था, अपने बाप दादा की निशानी को जिंदा रखना चाहता था। किशन, अब गलती ढूंढने से क्या होगा? जो गया सो गया, पर अब आगे का सोचना होगा। हमारे पास सच में कुछ नहीं बचा। एक रास्ता मेरे दिमाग में आ रहा है, साहूकार से उधार मांग सकते हैं। वो कल तालाब के पास कह रहा था कि उसका ऑफर खुला है, शायद कुछ पैसे दे दे तो कम से कम भूख से तो बच जाएं, गाय को भी कुछ दिन चारा मिल जाए। साहूकार? राधा, आप क्या कह रही हैं? उस ठग के आगे हाथ फैलाने को कह रही हैं? वह तो मेरे खेत को हड़पने के लिए मुंह खोले बैठा है। उधार लिया तो वह मेरी जमीन अपने नाम लिखवा लेगा, फिर हम कहाँ जाएंगे? उसकी गुलामी करेंगे जिंदगी भर। मैं ऐसा नहीं कर सकता।
यह मेरे लिए मरने से भी बदतर है। तो फिर क्या करें किशन? आप ही बताइए, कोई रास्ता? खेत गया, फसल गई, हमारे पास ना एक दाना बचा है, ना कोई उम्मीद। साहूकार भले ठग हो, पर अभी वही एक दरवाजा दिख रहा है। मैं भी नहीं चाहती कि हम उसके आगे झुकें, पर क्या करें? भूखे मरे, दाए को मरते देखें। कम से कम उधार ले लें, कुछ दिन जी लें, फिर कोई और रास्ता सोचेंगे। आपकी जिद ने हमें यहाँ लाकर खड़ा किया, अब मेरी बात सुन लीजिए। ठीक है राधा, आप कहती हैं तो कल साहूकार के पास जाऊंगा, पर यह कदम उठाते हुए मेरा दिल कांप रहा है। यह बारिश मेरी हार का सबूत बन गई। साहूकार, आपसे एक बात करने आया हूं। हालात बहुत बुरे हो गए। बारिश ने मेरा सारा खेत तबाह कर दिया। मिट्टी बह गई, फसल डूब गई। घर में राधा भूखी बैठी है, गाय मरने की कगार पर है। मेरे पास और कोई रास्ता नहीं बचा। सोचा शायद आप कुछ मदद कर दें। अरे किशन, तू यहाँ कैसे? कल तो बड़े जोश में था ना, कह रहा था कि बारिश आएगी, सब ठीक हो जाएगा। मैंने कहा था मेरी बात सुन ले, पर तू तो आसमान के भरोसे बैठा था। अब क्या हुआ? खेत डूब गया, सपने बह गए। अब मेरे पास मदद मांगने चला आया। हाँ साहूकार, आप सही कह रहे हैं। मैंने सोचा था कि बारिश मेरी जिंदगी बदल देगी। सुबह तक मैं खुश था, सोच रहा था कि अब खेत हरे होंगे, राधा को भूखा नहीं देखना पड़ेगा। पर यह बारिश मेरे लिए नहीं, मेरे खिलाफ बरसी। सारा खेत पानी में डूब गया, कुछ नहीं बचा। बस आपसे उधार मांगने आया हूं, थोड़े से पैसे, ताकि कुछ दिन जी लें। उधार? अरे किशन, तू सच में मजाक कर रहा है? तुझे पता है मैं ऐसा नहीं करता। तेरा खेत डूबा, तेरी गलती। मैंने तो पहले ही कहा था मुझे बेच दे, अच्छे दाम देता। अब उधार मांगने आया है। मेरे पास तेरे जैसे सपने देखने वालों के लिए फालतू पैसा नहीं पड़ा है। जा, कहीं और ढूंढ। साहूकार, आप ऐसा मत कहिए। मैं मजबूरी में आपके सामने खड़ा हूं। राधा घर में भूख से बिलख रही है। मैं आपके सामने पैर पकड़ लूंगा, बस मेरी बात सुन लीजिए। मेरे पास सच में कोई रास्ता नहीं है। राधा की भूखी आंखें मुझे सोने नहीं दे रही हैं। गाय को बचाना चाहता हूँ, वो मेरे लिए परिवार जैसी है। आपसे भीख नहीं, उधार मांग रहा हूँ। बस थोड़ा सा पैसा दे दीजिए, मैं अपनी जिंदगी फिर से शुरू करने की कोशिश करूँगा। आपकी मेहरबानी होगी, मैं जिंदगी भर आपका एहसानमंद रहूँगा। मेरे घर का भूखा मुंह देखकर कुछ तो कीजिए। ठीक है किशन, तू इतना गिड़गिड़ा रहा है, घुटनों पर बैठ गया। ये देखकर कुछ सोचता हूँ, पर मुफ्त में कुछ नहीं मिलेगा। तुझे उधार चाहिए तो एक शर्त माननी पड़ेगी। मैं तुझे 500 रुपए दे दूंगा, लेकिन इसके बदले तेरा खेत मेरे नाम लिखवा दे। जब तू पैसे लौटा देगा तब खेत वापस ले लेना, वरना वह मेरा हो जाएगा। बोल, मंजूर है कि नहीं? ये क्या साहूकार, आप ये क्या कह रहे हैं? मेरा खेत, वो मेरे बाप दादा की निशानी है, मेरी जिंदगी का आखिरी सहारा है। उसे आपके नाम लिख दूं, ये तो मेरे लिए अपनी सांसें बेचने जैसा है। आप कुछ और सोचिए, कोई और शर्त रखिए। पैसे ज्यादा ले लीजिए, ब्याज लगा दीजिए, पर खेत को मत मांगिए। अरे किशन, मेरे पास यही शर्त है और यह आखिरी मौका है। तुझे पैसा चाहिए तो कुछ देना भी पड़ेगा। तेरा खेत वैसे भी डूबा हुआ है, उसका कोई मोल नहीं अब, फिर भी मैं उसे ले रहा हूं। 500 रुपए ले जा, अपनी भूख मिटा, गाय को खिला। पर यह समझ ले, पैसे वक्त पर नहीं लौटाए तो खेत मेरा। फैसला तेरा है, मेरा वक्त मत खराब कर। हाँ या ना बोल। साहूकार, आप मेरी मजबूरी का फायदा उठा रहे हैं। यह शर्त नहीं, मेरे लिए कफन है। खेत चला गया तो मैं क्या करूंगा? राधा को क्या मुंह दिखाऊंगा? पर मेरे पास और रास्ता कहाँ है? भूख मुझे यहाँ खींच लाई। ठीक है, आपकी शर्त मंजूर है। 500 रुपए दे दीजिए, मैं खेत लिख दूंगा, पर यह मेरे लिए जहर लेने से कम नहीं।
यह फैसला मेरी हार है। बिल्कुल किशन, तू समझदार निकला। यह ले 500 रुपए, कल कागजात तैयार करवा लूंगा, तू दस्तखत कर देना। और हाँ, वक्त पर पैसे नहीं लौटाए तो खेत मेरा, यह मत भूलना। अब जा, अपनी जिंदगी संभाल।